जी, मेरा नाम डॉक्टर यासिर नासिर है। आज मैं एक लाइव केस सिनारियो आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। एक कारी साहब मेरे पास आते हैं क्रॉनिक कफ के साथ। मैं बताता चलूं कि क्रॉनिक कफ वो होती है जो 3 महीने, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने से चलती जा रही है और ठीक नहीं हो रही। पेशेंट खांसी के बहुत सारे सिरप यूज कर चुका होता है, लोकल डॉक्टर से इंजेक्शन लगवा चुका होता है, नेबुलाइज कर चुका होता है, स्टीम ले चुका होता है, बहुत सारे काम कर चुका होता है, लेकिन उसकी खांसी नहीं जा रही होती। तो पुरानी हो जाती है वो 3 महीने से, 4 महीने से, 6 महीने से। इसे कहते हैं क्रॉनिक कफ, पुरानी खांसी। अब कारी साहब ये कंप्लेंट लेके आए कि मैं जिस घर में कुरान पाक पढ़ाने जाता हूं, चूंकि मैं बहुत खांसता हूं, तो उन सबको ये खदशा है कि शायद मुझे टीबी हो गई है। और अनफॉर्चुनेटली उनका थोड़ा सा वजन भी गिर रहा था। तो वो कंप्लेंट लेके आए कि मेरा वजन भी गिर रहा है, मेरी खांसी भी नहीं जा रही। तो मुझे बहुत सारे लोगों ने अपने घर से, नौकरी से निकाल दिया कि आप कुरान पाक पढ़ाने ना आए, किसी और को भेजें, क्योंकि आपको हमें लगता है कि टीबी है। तो आप आइए और मेरा टीबी को रूल आउट कीजिए टेस्ट करवाकर। मैंने कारी साहब की छाती सुनी, मुझे उसमें वीजिंग सुनाई दी। वीजिंग यानी सीटियों की आवाजें सुनाई दी। सीटियों की आवाजें सुनाई दी। एक्सरे कारी साहब ने पहले करवाया हुआ था, वो देखते हुए मैंने दोनों चीजें उनको बता दिया, आपको टीबी नहीं है। उसकी वजह यह है कि टीबी का जरासीम एक वाहिद जरासीम है जो ऐसी जगह पे रहना पसंद करता है जहां पे ऑक्सीजन की सप्लाई वफर मिकदार में होती है। अब ऐसा पेशेंट जिसकी वीजिंग साउंड आ रही होती है या विस्टिंग साउंड चेस्ट में आ रही होती है, इसका मतलब यह है कि उसकी सांस की नालियां ऑलरेडी तंग है। वो पेशेंट की ऑक्सीजन की सप्लाई ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज है या कम मिल रही है उसके लंग्स को, इसीलिए सीटियों की आवाजें आ रही हैं। तो ऐसे पेशेंट में टीबी का जरासीम रहना पसंद नहीं करता। उसकी वजह यह है कि वो एरिएटेड एरियाज में रहता है, यानी ऐसे एरियाज में रहता है जहां हवा खुली डुली जा रही हो और जहां पे ऑक्सीजन की सप्लाई खुली डुली हो। तो पंजाबी का लफ्ज, उर्दू का लफ्ज, मेडिकल लफ्ज सारे मिक्स करके इस्तेमाल करता हूं ताकि हर कॉमन बंदे तक ये लैंग्वेज पहुंच सके और वो इजीली अंडरस्टैंड कर सके चीज को। कारी साहब ने इंडोर्स किया कि नहीं, आप मुझे 100% शक दूर करें कि टीबी को कैसे रूल आउट करना है। तो फिर मैंने उनको कहा कि 2 तरीके हैं, या तो आपका बलगम का टेस्ट करवाकर मैं टीबी का जरासीम ढूंढूं कि आपको आया टीबी है या नहीं, जो कि गोल्ड स्टैंडर्ड है, क्योंकि टीबी 100% रूल आउट करने के लिए कि नहीं है, आपको बलगम का टेस्ट ही चाहिए। अगर वो नहीं है तो आप फिर सेकंड टेस्ट की हेल्प ले लेते हैं, जिसे छाती का सीटी स्कैन कहते हैं या एचआरसीटी कहते हैं या हाई रेजोल्यूशन सीटी चेस्ट कहते हैं। नाम याद करने की जरूरत नहीं है। तो मैंने कारी साहब का सीटी स्कैन करवाया, उसमें भी टीबी के आसार या ट्रेसेस हमें नहीं मिले। तो मैंने उन्हें लेबल कर दिया कि आपको टीबी नहीं है, आपको दमे का मसला है। दमे का ट्रीटमेंट शुरू किया और उनको कन्विंस करके, सेटिस्फाइड करके घर भेज दिया। तो कहने का मकसद, नटशेल, वीडियो क्यों बना रहा हूं? वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि एवरी क्रॉनिक कफ इज नॉट टीबी। हर वो खांसी जो 3, 4, 6, 8 महीने से चल रही है, इसका हरगिज मतलब नहीं है कि वो टीबी है। ऑल्दो बीइंग अ पेशेंट या बीइंग अ कॉमन पर्सनल, अगर आपको इस तरह की अलामात आ रही हैं तो आप अपने रेलेवेंट पल्मोनोलॉजिस्ट या डॉक्टर के पास जाके ये जरूर रूल आउट करेंगे कि मुझे टीबी है या नहीं, क्योंकि हम एक ऐसे एपिडेमिक कंट्री के अंदर रहते हैं जो टीबी में पूरी दुनिया में चौथे नंबर पे है। तो आपने अपने डॉक्टर के पास जाकर रूल आउट जरूर करवाना है कि टीबी है या नहीं। लेकिन नटशेल वीडियो बनाने का पर्पज ये था कि हर पुरानी खांसी टीबी नहीं होती। उसके लिए आप अपने कंसल्टेंट को, रेलेवेंट पल्मोनोलॉजिस्ट को मिले ताकि वो रेलेवेंट इन्वेस्टिगेशन करवा के उस चीज को रूल आउट करे। क्योंकि कुछ लोगों के लिए आपकी छोटी सी कुताही या नाअहली या प्रॉब्लम, जिसमें आप अपना सही डायग्नोसिस नहीं करवाते, नौकरी ले जाने का सबब भी बनती है, जिससे फाइनेंशियल ड्रेन होता है और पेशेंट की मेंटल हेल्थ के ऊपर बहुत फर्क पड़ता है। एक ऐसा इंसान जिसका जॉब का सिंपल जरिया ही जगह जगह पर कुरान पाक पढ़ाना है और उसको लोग निकाल इसलिए देते हैं कि पुरानी खांसी है, तुम्हें टीबी है, तुम चले जाओ यहां से, तो वो तो मेंटल हेल्थ या मेंटल फिटनेस के हवाले से कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। इसलिए उसने आया, अपना सारा काम करवाया और मैंने उसे डॉक्यूमेंट करके दिया कि भाई तुम्हें टीबी नहीं है, सर्टिफिकेट जनरेट करके दिया ताकि वो जगह पर जमा करवाए और उसकी नौकरी रिज्यूम हो। मजीद आपको हेल्प चाहिए तो आप अपने रेलेवेंट डॉक्टर या पल्मोनोलॉजिस्ट से जरूर डिस्कस करें। शुक्रिया।